हिंदी सुलभ भारती कक्षा 5वीं। नमस्ते छात्रों, आज हम चित्र देखकर पशुओं और पक्षियों के हिंदी में नाम देखने वाले हैं और दिनों के नाम, महीनों के नाम देखने वाले हैं। पशुओं के नाम: बकरी, ऊंट, घोड़ा, बंदर, कुत्ता, बिल्ली, खरगोश, लोमड़ी, हिरन, हाथी, सिंह, बाघ, जिराफ। अब हम देखेंगे पक्षियों के नाम: कोयल, कबूतर, कौवा, मोर, हंस, तोता, मैना, मुर्गा, चिड़िया, बगुला, बत्तख। अब हम देखेंगे दिनों के नाम: रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शनिवार। अब हम देखेंगे महीनों के नाम: जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। तो बच्चों, चित्र देखो, सुनो और उनके नाम अपने कॉपी में लिखो।